तो आप सभी कैसे हैं? उम्मीद है कि आपकी एनटीपीसी की टाइपिंग की तैयारी अच्छे से चल रही होगी। तो मुझे काफ़ी सवाल आए हैं जिसमें कि लोग बता रहे हैं कि मैं जितने भी टाइपिंग कर रहा हूँ मेरी टाइपिंग स्पीड्स नहीं आ रही है, मेरी एक्यूरेसी अच्छी नहीं आ रही है, क्या करें? ऐसे में क्या करें जिससे कि मुझे मतलब एग्जाम को लेकर मुझे प्रेशर आ रहा है, क्या करें मेरी टाइपिंग एक्यूरेसी भी अच्छी आ जाए, स्पीड भी आ जाए। तो मैं एक वीडियो आपके सामने ला रहा हूँ जो कि आपकी सारी समस्या का समाधान कर सकती है। तो सबसे पहले मैं आपको एक एग्जांपल देके देखता हूँ कि कैसे मैं टाइपिंग करता हूँ, क्योंकि मैं एनटीपीसी में से सेलेक्टेड हूँ और मैं टाइपिंग पोस्ट पे सेलेक्टेड हूँ और वर्तमान में वही जॉब कर रहा हूँ। तो मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप इस टाइपिंग को एग्ज़ाम में क्वालिफाई कर सकते हैं। कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, वो बैक स्पेस एक ह्यूमर्स के रूप में ही आप देखिए कि वो आप डरिए नहीं उससे। आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आपको कि बाप रे ऐसा चीज़ है, बैक स्पेस नहीं है तो कुछ नहीं हो पाएगा। आपको बिल्कुल नहीं करना है। आपको क्या करना है, तो सबसे पहले आप देख ही लिए हैं, मैं एक इंटरफेस खोल लिया हूँ टाइपिंग बाबा का। मुझे टाइपिंग बाबा का इंटरफेस मिला, क्योंकि मैं जब अपने एग्ज़ाम दिया था तो मैं ये साइट से काफ़ी लगा रहा था। तो मैं आपको इसी से एग्जांपल देता हूँ। तो सबसे पहले आप टाइपिंग बाबा के आप में इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट में जाइए। मैं अभी 1 मिनट या 2 मिनट, चलिए मैं आपको आपको सामने 2 मिनट की वीडियो डाल रहा हूँ। तो मैं अभी आपको बताने से हो सकता है कि मेरी फोकस थोड़ी सी बिगड़ भी जाए। तो ऐसा नहीं कि आप मेरी टाइपिंग को देख के आप मुझे जज करने लगे कि अरे आप तो नहीं मार पा रहे हो। मैं आपको बस एक बारीकी बताना चाह रहा हूँ कि क्या आप करें, कैसे आपकी टाइपिंग स्पीड बढ़ सकती है और बिना गलती हुए। क्योंकि एग्जाम में आपको क्या लगता है, एग्जाम में आपको ऐसा एनवायरनमेंट मिलेगा, जब स्टार्ट करेगा तो सब हड़ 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 करके टाइपिंग मारना शुरू कर देगा, अब बका जाइएगा। तो सबसे पहले ये आप आइए, कोई डिफॉल्ट में पैसेज यूटोपिया, मैं यूटोपिया ले लेता हूँ। वर्ड लिमिट वर्ड ही लेता हूँ, ठीक है। वर्ड लिमिट को क्या कर दीजिए, डिसेबल कर दीजिए। क्यों? क्योंकि वहाँ आपको वर्ड लिमिट डिसेबल ही रहेगा, वहाँ पैसेज कंटिन्यू चलते रहेगा, इसीलिए बैक स्पेस और रहेगा नहीं। हाईलाइट का ऑप्शन तो रहता नहीं, इसलिए डिसेबल कर दीजिए, ठीक है। तो आप स्टार्ट में एग्जाम मोड कीजिए। देखिए अब आपको करना क्या है, एग्जाम में जब टाइपिंग ऐसे रहेगा ऐसे ही आपको इंटरफेस मिलेगा। तो जब आपको टाइपिंग करना रहेगा तो आप क्या करते हैं, सबसे पहले तो मैं आपको छोटी सी चीज़ बताता हूँ। जैसे आप टाइपिंग, मान लीजिए कि आप ऐसे आदमी जो टाइपिंग मार रहे हैं, आपको अच्छी स्पीड है, सब चीज़ अच्छा है, लेकिन एक गलती एग्जाम में आपसे क्या हो सकती है बताता हूँ। जैसे यहाँ से यहाँ तक देयर से लेके एंड तक पैसेज है, आपको जब यहाँ टाइपिंग करना है, अगर आपका हैव तक ही हो गया है, ये वाला हैव जो आपको ये दिख रहा है, यहीं तक अगर आपका टाइपिंग हो गया, तुरंत आपको ऐसे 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 करके ये दिखना चाहिए। ये करके आप फिर से इसे ऊपर लाके फिर यहीं से मारना शुरू कीजिएगा। ऐसा नहीं कि यहाँ खत्म हो जाए, पूरा आप मार लें, एंड तक मार लें, तब ऐसे ऐसे करें। जैसे ऐसे किया, एक बार ऐसे चला गया, आप यहाँ से ऐसे मारना शुरू कर दीजिएगा, आपकी एक की पूरी पैसेज खत्म और आप गए, समझ गए। तो सबसे पहले आपको एक ये गलती है जो आपकी टाइपिंग खराब कर सकती है। चलिए दूसरी गलती, अगर आप वैसे बंदे हैं जिसकी की स्पीड 30 वर्ड पर मिनट आ रही है या 33 वर्ड पर मिनट आ रही है और एक्यूरेसी नहीं आ रही है, इतनी टाइपिंग मार रहे हैं, दिन भर टाइपिंग मारते जा रहे हैं, एक्यूरेसी ही नहीं आ रही है, तो क्या करें? इसका भी सॉल्यूशन है। क्या सॉल्यूशन है? प्रैक्टिस। कैसे प्रैक्टिस? सबसे पहले आप भाई ऐसे रख के टाइपिंग मारना तो छोड़ दें, ये सुस्ता सुस्ता के ये नहीं चलेगा। हवा करना आपको थोड़ा सा ऐसे करके, क्योंकि हवा फायरिंग का आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा। ऐसे मारे ऐसे मारे ऐसे मारे ऐसे, मतलब करने के बाद हवा फायरिंग आप समझा देते हैं क्या करते हैं। दूसरा आपको क्या ध्यान देना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, आपको पैर वहां वर्ड लंबे लंबे मिलेंगे। जैसे यहाँ देखिए आपको मिल रही है हैप्पीनेस, कितने वर्ड है, कितने लेटर है, आपको हैप्पीनेस नहीं पढ़ना है, आपको ये जो देयर लिखा हुआ है ये देयर नहीं पढ़ना है, आपको पढ़ना है लेटर फॉर लेटर। जैसे टी, टी कैपिटल है, देयर धीरे धीरे मारना है, अकबका के नहीं मारना है। जैसे आप देखिए, अब मैं कुछ बोलूंगा नहीं, खाली देखते रहिएगा मैं कैसे ये सब इसका उपयोग करके कैसे मैं स्कोर करता हूँ।
देख लीजिए मेरी स्पीड। जितनी मैंने गलतियां की मुझे याद है कि मैंने वो गलतियां की, लेकिन बैक स्पेस नहीं है तो मैं प्रेशर में नहीं आया। पहला चीज देखिए मैंने क्या क्या गलती की। मैंने मात्र 5 एरर किए, वो भी क्या, अब आप देखते चलिए। यहाँ क्या क्या मैंने गलती, मुझे सब याद है। अगर यहाँ दिखाता है कि नहीं मुझे याद तो नहीं है। शायद हाँ यही तो ये दिखा रहा है, ये देखिए। देखिए मैं जाना भर के बाद यहाँ एक मिस्टेक किया था मैं, पहला ये मिस्टेक। दूसरा मिस्टेक मैंने यहाँ किया, मुझे पता है मैंने किया है, लेकिन अब मैं कुछ कर नहीं सकता हूँ, तो मैं अपना पेशेंस को लूज नहीं किया। मैंने गलती किया, लेकिन हाँ मैंने पूरा गलती नहीं की, हाफ मिस्टेक में से काउंट किया जाएगा। अकॉर्डिंग में गलती किया, वर्चू में गलती किया, यहाँ जहाँ भी मैंने गलती किया फुल गलती नहीं किया। तो यही थोड़ा थोड़ा आपको प्रैक्टिस हर दिन करते रहना है। अगर मैं आपको वीडियो बना रहा हूँ तो मेरी थोड़ी सी गलती हो गई। मैं अगर प्रॉपर एग्जाम मोड में रहता तो चुपचाप धीरे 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 एकदम लेटर फॉर लेटर पे मैं फोकस रहता। मेरी स्पीड ऑटोमेटिक एक समय आने पे एक भी गलती, मेरे एग्जाम में सच में एक भी गलती नहीं होती। ये मेरा किस्मत का है या मेरा जो प्रैक्टिस है या आप जो कहें। तो आप सभी से उम्मीद है, अगर आपको टाइपिंग रिलेटेड और कुछ भी डाउट होता है तो आप कमेंट करें और मुझे बताएं। मैं इसके रिलेटेड और वीडियो लाऊंगा। मैं आपको बताऊंगा, अगर आप बिगिनर्स हैं तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप प्रो नंबर ला सकते हैं टाइपिंग में, 50 से 55 ला सकते हैं। अगर आप 30 से 40 में भी स्टक कर रहे हैं तो भी आप 50 ला सकते हैं। अगर आप 25 पे हैं तो भी 30 से 40 आपकी टाइपिंग स्पीड आ सकती है। तो इस चैनल से जुड़े और कमेंट करें, वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।